तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं इसके सीलिंग फैन में ये प्रॉब्लम है कि जैसे इसको हम सप्लाई देते हैं तो फ्रेंड ये मतलब कि इसमें खट खट की आवाज़ आती है, बहुत ही भयंकर आवाज़ आती है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं जो वायरिंग है, वायरिंग भी एकदम ओके है। जो ऊपर वाला वायरिंग है ये भी बहुत ही अच्छा मतलब कि ठीक है कंडीशन। और जैसे कि आप देख सकते हैं जो इसकी शाफ्ट है, शाफ्ट भी घिसी नहीं है, ये शाफ्ट भी ठीक है। वो आप देख सकते हैं इसकी शाफ्ट बिल्कुल ओके है। तो फ्रेंड इसमें प्रॉब्लम क्या है, आज हम यही कुछ नया सीखेंगे। अगर आप वीडियो लास्ट तक देखोगे तो आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी आप देख सकते हैं ये शाफ्ट है, शाफ्ट मतलब कि लूज हो गई है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें प्ले बहुत ज़्यादा आ गई है। तो शाफ्ट जैसे कि आप मैं थोड़ा नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूँ तो आप देख सकते हैं इसकी शाफ्ट है, ये शाफ्ट लूज हो गई है। तो इसी के कारण जैसे इसको हम सप्लाई देते हैं तो इसको मैग्नेट है वो अपनी तरफ इधर उधर खींचता है, इसीलिए इसमें जो है खट खट की आवाज़ आती है। तो फ्रेंड आज हम यही सीखेंगे कि इसको रिपेयर कैसे करते हैं। मात्र आप इसको 30 रुपये में रिपेयर कर सकते हैं। आपने करना क्या है, वेल्डिंग वाले के पास जाना है। तो जो उसकी शाफ्ट है उसको मतलब कि हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा इसको वेल्ड करवा लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं करवाना है, थोड़े थोड़े से भी काम चल जाएगा। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं इसको हमने ऐसे वेल्ड करवा लेना है। तो उसके बाद फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसको वेल्ड करवा लिया है, तो ये बहुत ही अच्छे से मतलब कि रिपेयर हो गया है। तो फ्रेंड अभी हम इसको चेक करेंगे जो इसकी शाफ्ट है वो शाफ्ट मतलब कि अभी इसमें प्ले है जो ख़त्म हो गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं शाफ्ट की प्ले है वो एकदम ख़त्म हो गई है, ये अभी एकदम मतलब कि ओके कंडीशन में है। तो फ्रेंड अभी हम इसको फिट करेंगे और फिट करने के बाद देखेंगे इसमें मतलब खट खट की जो है आवाज़ वो आ रही है जो बंद हो गई है। तो जैसे कि फ्रेंड अभी मतलब कि इसको हम फिट कर लेते हैं। तो फ्रेंड जब तक मैं इसको मतलब फिट कर लेता हूँ, तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। तो फ्रेंड हम बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाते हैं। आप मतलब कि आपका जो भी मतलब लाइक कमेंट होता है वो हमको मतलब मोटिवेट करता है। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख रहे हैं हमने सेम ऐसे आपने फिट कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपने फिट करने के बाद आपने जो इसके नट है वो नट को टाइट कर देना है। तो जैसे कि मैं नट को वो टाइट कर देता हूँ, तो उसके बाद हम चेक करेंगे कि इसकी मतलब कि ये खट खट की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। तो फ्रेंड जैसे कि हम देख सकते हैं इसकी मतलब खट खट की आवाज़ बिल्कुल भी ख़त्म है। तो फ्रेंड